तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि सब बढ़िया होंगे। मैं दीप आप लोगों को टेक्निकल दीप में स्वागत करता हूँ। आज हम सॉल्व करेंगे इस मोबाइल की प्रॉब्लम। ज़्यादातर आईटेल मोबाइलों में ये प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है कि एक तरह की साउंड आता है। इस साउंड का आने का रीज़न क्या है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इसका रीज़न यही है कि आप जब नया मोबाइल खरीदेंगे उसके बाद इसमें जो सिम कार्ड है वो सेट करेंगे। सिम कार्ड सेट करने के बाद आपके मोबाइल पे बीप बीप साउंड आता है कुछ इस तरीके की। तो इसे कैसे सॉल्व करें, तो उससे पहले दोस्तों हमारे चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल वाले घंटे को दबाइए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले आ जाए। दोस्तों हम आ गए अपने मोबाइल स्क्रीन पे। ये जो है फ़ोन आईटेल एसटी का है। आपका आईटेल में जो भी फ़ोन है उसमें ये सेटिंग आपको कहाँ मिलेगी। तो पहले आपने मेनू को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे कोने में दिखाया हुआ है रेंज एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, एक्स्ट्रा पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमको STK खोलना है। यहाँ पे 5 नंबर पे, आपके मोबाइल पे 3 नंबर या 4 नंबर पे भी रह सकता है। ये STK आपको खोजना है। STK खोजने के बाद यहाँ पे ओपन करेंगे। यहाँ वोडाफोन सर्विस ऊपर में हेडिंग में वोडाफोन सर्विस लिखा हुआ है। इसमें हम ढूंढेंगे फ्लैश कहाँ पे है हम ढूंढेंगे। यहाँ पे नए नंबर पे फ्लैश है, आपके मोबाइल पे 8 नंबर भी रखता है। आपको कुछ नहीं, सिर्फ फ्लैश को ढूंढना है। फ्लैश को ढूंढने के बाद आप ओपन कीजिए। यहाँ पे फ्लैश ओपन करने के बाद यहाँ पे एक्टिवेशन लिखा हुआ है एक नंबर पे ज़्यादा क्लिक कर देंगे। एक नंबर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे 2 नंबर पे डीएक्टिवेट दिखाई दे रहा है, डीएक्टिवेट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे ओके का बटन है, इसके ऑफ करने के बाद आपकी जो बीप बीप साउंड आता है नए मोबाइल पे वो ऑफ हो जाएगा। तो चलिए हम करके देखते हैं। हमने क्लिक कर दी और बैक आ जाता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों।